Student, today we are going to study oxy-fuel gas welding. Oxy-fuel gas welding is a manual welding process in which the metal surfaces to be joined are melted progressively by heat from a gas flame with or without filler metal and solidify without the application of pressure to the parts being joined. मतलब क्या है कि इस प्रोसेस में हम क्या करते हैं कि हम गैस फ्लेम यूज़ करते हैं, उसको हम गैस फ्लेम को प्रोग्रेसिवली जिन भी मेटल को हमें ज्वाइन करना है उसके ऊपर हम गैस फ्लेम यूज़ करते हैं जिससे वो मेटल मेल्ट होता है। और विद कभी किसी में हम फिलर मेटल की ज़रूरत पड़ती है, किसी में फिलर मेटल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। देन इट इज़ सॉलिडिफाइड विदाउट द एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर, इसमें हम प्रेशर यूज़ नहीं करते हैं। फिलर मेटल हम वहाँ पे ज़्यादा यूज़ करते हैं जिन मटेरियल में हमारी क्रैकिंग के चांसेस ज़्यादा होते हैं कि वो कूलिंग के बाद क्रैक कर जाए, तो इसलिए हम वहाँ पे फिलर मेटल यूज़ करते हैं ताकि वहाँ पे एलोइंग एलिमेंट बने और वहाँ पे वो इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा हो सके। दैट्स व्हाई वी यूज़ फिलर मेटल।